Now, in the previous video, we have studied up to the one numerical on based on heat of formation. Now, we'll start today from factors on which the heat of reaction depends. Number one, that is quantity of the reactants involved. It means if suppose you are going to burn 1 kg of wood and 2 kg of wood. So the amount of heat produced will be in 2 kg of wood. Jitni jyada quantity hogi, utna jyada jo hai aapka amount of heat produced hoga. Second factor hai aapka, that is physical state of the reactants and products. Now, physical state means that if it is solid, then it will start burning with difficulty because it has to change its state and reach to gaseous state. But if it is a gas, then it is highly inflammable. जल्दी से जो है ignition temperature जो है reach कर लेता है और आपका reaction जो है या burning start हो जाएगी. Next है आपका allotropic modification. Allotropic modification means that an element can exist in different structural arrangement. So I'll give you the example of that is diamond and graphite. They are the two allotropes of carbon. So when diamond reacts with oxygen, it produces -395.4 kilojoule per mole of heat energy, that is enthalpy. Gas produces the most, whereas graphite, it produces -393.5 kilojoule per mole. So allotropic modification is also one of the factor on which it depends. Next is concentration of the solution. Now, for concentration of the solution, if concentration is more, then heat of reaction produced will be more. Temperature, jitne log late aa rahe hain, please try to join in time. Next time, no permission. Now, next is factor. Next factor is temperature. Temperature means that if you increase the temperature by 10 degrees centigrade, the rate of reaction gets doubled. So it means the heat of reaction will also be double. Next is conditions of constant temperature and constant volume. So it depends upon the different reactions. If the reaction is taking place at constant pressure, then P will be zero. तो उसका इफेक्ट नहीं होगा. इसी तरह से कांस्टेंट वॉल्यूम होगा तो वी विल बी जीरो एंड इट देयर विल बी नो इफेक्ट ऑफ वॉल्यूम. सो दीज आर द फैक्टर्स ऑन व्हिच द हीट ऑफ रिएक्शन डिपेंड्स. नेक्स्ट इज स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन. Standard enthalpy of reaction is the enthalpy change accompanying the reaction when all the reactants and products are taken in their standard state. That is temperature 298 Kelvin and pressure 1 bar. Here temperature 298 Kelvin because the reaction is taking place at room temperature. And small you can say that is delta H is equal to H product minus H reactant. Now, there are different type of enthalpies. One by one I will tell you. First is enthalpy of combustion. Now, enthalpy of combustion means that whenever we burn 1 mole of a substance, the heat produced is called enthalpy of combustion. Now, suppose we have burned 1 mole of methane.
So whenever any hydrocarbon burns, it produces, that is, carbon dioxide and water. Here you will see that it is producing minus 890.4 kilojoule per mole. तो ये आपका ये डेफिनेशन, कॉमन डेफिनेशन याद कर लीजिए। खाली आप कंबशन, फॉर्मेशन, सब्लिमेशन, एवोपोरेशन यही चेंज करना होगा, बाकी डेफिनेशन सेम रहेगी कि इट इज द अमाउंट ऑफ हीट चेंज और प्रोड्यूस्ड और एब्जॉर्ब, कोई भी टर्म आप यूज कर सकते हैं। सो द हीट चेंज व्हेन वन मोल ऑफ द सब्सटेंस इज कंप्लीटली बर्नड इन द ऑक्सीजन, देन इट इज कॉल्ड एंथैल्पी ऑफ कंबशन। इट इज डिफरेंट फॉर डिफरेंट कंपाउंड्स। नाउ इन क्लास 9th और 10th यू हैव स्टडीड कैलोरीफिक वैल्यू ऑफ फूड एंड फ्यूल। सो इट इज द अमाउंट ऑफ हीट प्रोड्यूस्ड व्हेन वन मोल ऑफ द सब्सटेंस और 1 ग्राम ऑफ द सब्सटेंस फ्यूल और फूड इज कंप्लीटली बर्न्ड और अंडरगोस कंबशन, देन इट इज कॉल्ड एज कैलोरीफिक वैल्यू ऑफ फूड और फ्यूल। जितना ज्यादा कैलोरीफिक वैल्यू होगा किसी फ्यूल को, उतना ही अच्छा वो फ्यूल होता है। अ नॉर्मल पर्सन नीड्स 3000 किलो कैलोरीज पर डे। इतनी रिक्वायरमेंट जो है आप नॉर्मल व्यक्ति की रहती है, उतना उसको बैलेंस डाइट लेना चाहिए जिससे कि उसको इतना फुलफिलमेंट हो जाए। नाउ सेकेंड इज एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। फॉर्मेशन नाम से पता चल रहा है कि बनना, अब बनेगा कैसे, एलिमेंट से बनता है हमेशा। सो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन इज द हीट प्रोड्यूस्ड और एवॉल्व और एब्जॉर्ब व्हेन वन मोल ऑफ द सब्सटेंस इज फॉर्म्ड। पहले वाले डेफिनेशन में आपने लिखा था इज बर्न्ड, चेंज सिर्फ क्या हुआ, इज फॉर्म्ड फ्रॉम इट्स एलिमेंट्स अंडर गिवन कंडीशन ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर एंड इट इज डिनोटेड बाय डेल्टा एफ एच, और स्टैंडर्ड स्टेट हो जाएगा तो यहाँ पे हम जीरो लगा देते। इस जीरो को का मतलब होता है कि स्टैंडर्ड स्टेट। नाउ एग्जाम्पल इज सी प्लस ओ टू गिव्स यू सीओ टू, या डेल्टा एच एफ फॉर्मेशन इज -393.5 किलो जूल पर मोल। अब यहां पर आपको हमने बताया था कि एलिमेंट का जीरो लेते हैं, तो कार्बन का डेल्टा एच एफ जीरो रहेगा, ऑक्सीजन का भी जीरो रहेगा, और इसका वैल्यू जो है वो -393.5 किलो जूल। कैसे आया, दैट इज डेल्टा एच इज इक्वल टू एच प्रोडक्ट माइनस एच रिएक्टेंट। तो प्रोडक्ट का जो वैल्यू है वो आपने सब्स्टिट्यूट किया, माइनस 0 + 0, तो वैल्यू जो है वही रह जाएगी। सेकेंड आपको एग्जाम्पल देते हैं, सपोज एक इक्वेशन है ए मोल ऑफ ए प्लस बी मोल ऑफ बी गिव्स यू सी मोल ऑफ सी प्लस डी मोल ऑफ डी। तो आपको करना कुछ नहीं है, डेल्टा एच निकालने के लिए प्रोडक्ट के एंथैल्पी को जोड़ना है मल्टीप्लाइड बाय द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द प्रोडक्ट। फॉर एग्जाम्पल डेल्टा एच हियर, डेल्टा एफ एच जीरो, नाउ सी, तो यहां पर सी है, इसका मतलब आपको यहाँ सी से मल्टीप्लाई करना है। आपको सी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे डी से मल्टीप्लाई करेंगे एंथैल्पी ऑफ फॉर्म। आपको हमेशा नंबर ऑफ मोल्स मतलब वन मोल के लिए वैल्यू क्वेश्चन में दी रहेगी, अकॉर्डिंग टू द बैलेंस इक्वेशन आपको उसको मल्टीप्लाई करना होगा, याद कर रखना है। जो भी न्यूमेरिकल्स है थर्मोडायनेमिक्स में, उसमें इक्वेशन बैलेंस्ड होना जरूरी। इसी तो ये आपका हो गया प्रोडक्ट। अब आइए रिएक्टेंट में, सो ए मोल इंटू डेल्टा एफ एच जीरो ए प्लस बी इंटू डेल्टा एफ एच जीरो बी। तो इस तरह से वैल्यू लगाएंगे तो आपको डेल्टा एच दैट इज एंथैल्पी चेंज मिल जाए। नेक्स्ट है आपका दैट इज एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन। व्हेन वन मोल ऑफ एसिड एंड बेस रिएक्ट्स देन न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन टेक्स प्लेस। तो अब इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी, इट इज द हीट चेंज व्हेन वन मोल ऑफ एसिड
reacts with 1 mole of base to form salt and water. So, हमने एग्जाम्पल लिया है, that is when sodium hydroxide reacts with HCl, it forms NaCl plus H2O, and here delta neutralization H0 is equal to -57.1 kilojoule per mole, और ये constant रहता है, हर acid और base react करता है, तो इतनी ही energy release होती, ठीक है? डेल्टा एच माइनस का मतलब है कि प्लस क्यू कैलोरीज, और ये रिएक्शन क्या है, आपकी एक्सोथर्मिक रिएक्शन है. नेक्स्ट इज एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन. नाउ एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, सॉरी एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन. अब सॉल्यूशन बता रहा है कि मींस कि सम सॉलिड सब्सटेंस इज डिसॉल्व्ड. Now, for this, first you should know what is solubility. Solubility is the amount of solute dissolved per 100 ml of the solvent to form solution is called solubility. So, it is defined as when 1 mole of the substance is dissolved in specified amount of solvent. अब क्वेश्चन में आपको 100 ml भी दे सकते हैं, 1000 ml भी दे सकते हैं, बट जो वैल्यू मिलेगी वो पर 100 ही मिलती है. अगर चेंज वैल्यू होगी तो इट विल बी रिटन इन द क्वेश्चन इट इज एक्स ग्राम्स डिसॉल्व्ड इन 100 और 1000 ml. फॉर एग्जांपल व्हेन पोटेशियम क्लोराइड इज डिसॉल्व्ड इन वाटर, एक्वस मींस वाटर, इट गिव्स यू सॉल्यूशन KCl एक्वस. सो हियर डेल्टा सॉल्यूशन H इज -66.5 किलो जूल पर मोल. The solubility of any salt is different for different salts. ये same नहीं होती है, किसी की solubility ज्यादा होती है और किसी की कम होती है. Now enthalpy of solution can be determined from lattice energy and hydration energy. Lattice energy हमने पढ़ा है कि जब दो ions आपस में नजदीक कर आते हैं तो जो energy release होती है उसको लैटिस एनर्जी करते हैं. एंड हाइड्रेशन एनर्जी व्हेन द आयंस गेट्स अंडरगोस सॉल्वेशन देन इट इज कॉल्ड हाइड्रेशन एनर्जी. सो डिसोसिएशन ऑफ आयनिक सॉलिड इनटू फ्री आयंस इज कॉल्ड लैटिस एनर्जी. तो अब अभी आपने कहा कि मैडम आपने कह दिया एनर्जी रिलीज, तब जो दो आयन पास में आएंगे तो रिलीज होगी और तोड़ेंगे तो जरूरत पड़ेगी, ठीक है? तो यहाँ पे हमने लिखा डिसोसिएशन ऑफ आयनिक सॉलिड्स इनटू फ्री आयंस. सेकंड हाइड्रेशन ऑफ आयंस, दैट इज द एनर्जी रिलीज्ड व्हेन द आयंस कम इन कांटेक्ट विद वाटर मॉलिक्यूल, सो दैट इज कॉल्ड सॉल्वेशन ऑफ आयन एंड इट इज कॉल्ड हाइड्रेशन एनर्जी. Now I have taken one example. Now AB gives you A plus plus B minus. तो यहाँ पर इसको हमने पानी में डिसॉल्व किया है, तो आपका एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन है. This is enthalpy of solution. Now this takes place in two steps. First step कि इन आयंस को अलग होना है. AB will give you A plus plus B minus in gaseous state. तो इसको हम कहते हैं lattice energy. Second case, these ions will undergo solvation, so the energy released will be called as hydration enthalpy, hydration energy. So delta solution H is equal to delta lattice H plus delta hydration H. Yaad rakhna hai, delta solution H, that is enthalpy of solution is equal to enthalpy of lattice energy plus enthalpy of hydration energy. For ionic compound, enthalpy of solution is always positive. ये सब याद रखना है, अगर MCQ आता है तो इसी तरह के questions पूछे जाएंगे. और dissolution of the salt, mostly, सब के सब, it increases with increase in temperature. किसी भी salt को आप
ज्यादा करना चाहते हैं, तो इसी बेसिस पे आपने पढ़ा हुआ है दैट इज सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन, कि अगर जो है सैचुरेटेड सॉल्यूशन है आप उसका टेम्परेचर बढ़ा देंगे देन इट्स सॉल्बिलिटी विल इंक्रीज. सेकेंड इज इफ लैटिस एनर्जी इज वेरी हाई देन डिसोल्यूशन विल नॉट टेक प्लेस ड्यू टू दिस रीजन. अगेन दिस वन रीजनिंग क्वेश्चन, ड्यू टू दिस रीजन फ्लोराइड्स आर लेस सॉल्युबल देन क्लोराइड. इसका मतलब क्या हुआ कि फ्लोराइड्स की लैटिस एनर्जी ज्यादा होती है, फ्लोराइड्स की लैटिस एनर्जी ज्यादा होती है तो उसकी सॉल्युबिलिटी जो है कम होगी. नाउ कैलकुलेशन ऑफ लैटिस एंथैल्पी, ये लास्ट टू लास्ट ईयर एक्चुअली पहले आदित्य बिरला से पेपर आता था तो ये क्वेश्चन पूछा गया था कि व्हाट इज बॉर्न हैबर साइकिल. अब इस बार का आई डोंट नो पेपर विल कम फ्रॉम वेयर, और हाफली इज प्रिपेयर्ड बाय आवर सेल्फ ओनली, सो मे बी अ बॉर्न हैबर साइकिल. नाउ फॉर डिसोल्यूशन ऑफ एनी सॉल्ट फॉलोइंग स्टेप्स आर इन्वॉल्व. फॉर एग्जाम्पल द फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट दैट इज द सॉलिड सब्सटेंस हैज टू चेंज इन टू गैशियस स्टेट, दैट इज सब्लिमेशन. सो दैट इज कॉल्ड एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन डिनोटेड बाय एस. क्रिस्टलाइन सोडियम मेटल को हम हीट करते हैं तो डायरेक्टली चेंज हो जाता है गैशियस स्टेट में, तो उसको हम कहते हैं हीट ऑफ सब्लिमेशन. इसको एस से रिप्रेजेंट करते हैं. स्टेप टू जे दैट व्हेन क्लोरीन एटम, क्लोरीन मॉलिक्यूल, नाउ इट हैज टू डिसोसिएट इनटू एटम्स. तो अगर आप ऐसे लिखते हैं कि Cl2 गिव्स यू 2Cl, उसी को मैंने आधा करके लिखा हुआ है कि हाफ Cl2 गिव्स यू Cl. तो यहाँ पे इस मॉलिक्यूल को जब तोड़ा और एटम बनाया तो उस एनर्जी को हम कहते हैं डिसोसिएशन एनर्जी. और 1 मोल होता Cl2 तो 1 मोल, और यहाँ तो आधा ही Cl ले रहे हैं इसलिए हमने लिख दिया हाफ डेल्टा एच डिसोसिएशन. सो डेल्टा एच इज हियर हाफ डी, तो डिसोसिएशन को हम डी से रिप्रेजेंट करते हैं. स्टेप थ्री, दिस गैशियस सोडियम एटम हैज टू आयनाइज, मतलब कि इसको अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज करके और कैटायन बनाना है. तो कैटायन जब बनाएगा तो ये आपको हम रिप्रेजेंट करेंगे आयनाइजेशन एनर्जी, और दिस इज HIE लिखना चाहिए था हमको, ई छूट गया है. सो डेल्टा IEH इज इक्वल टू आयनाइजेशन एनर्जी. आयनाइजेशन एनर्जी हो गई. अब दूसरा केस है कि क्लोराइड. अब क्लोराइड भाई साहब के पास एक इलेक्ट्रॉन कम है तो वो इलेक्ट्रॉन लेंगे, उसमें एनर्जी रिलीज होगी, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी. व्हेनेवर एनी एटम एक्सेप्ट्स इलेक्ट्रॉन देन द एनर्जी रिलीज इज कॉल्ड इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी. सो हियर इट इज रिप्रेजेंटेड बाय ई. इलेक्ट्रॉन गेन तो EGA कर सकते हैं, EGE कर सकते हैं. सो दिस इज रिप्रेजेंटेड बाय AG. एंड स्टेप फाइव, कि आपका स्टेप थ्री में Na+ बन गया, स्टेप फोर में आपका Cl- बन गया. सो व्हेन दीज टू आयंस कम क्लोजर टू ईच अदर टू फॉर्म 1 मोल ऑफ NaCl, सो दिस इज कॉल्ड लैटिस एनर्जी. सो इट इज रिप्रेजेंटेड बाय U. तो ये दीज आर द फॉलोइंग स्टेप्स विच आर इन्वॉल्व इन दैट इज फॉर्मेशन ऑफ सोडियम क्लोराइड. देयरफॉर डेल्टा एच फॉर्मेशन दैट इज फॉर्मेशन ऑफ NaCl दैट विल बी इक्वल टू एस हीट ऑफ सब्लिमेशन प्लस हाफ डी डिसोसिएशन एनर्जी प्लस आयनाइजेशन एनर्जी प्लस इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी एंड लास्ट इज लैटिस एनर्जी. तो आपको याद रखें जितने भी प्रोसेसेस इन्वॉल्व होंगे NaCl को बनने के लिए उसका टोटल सम होता है दैट इट फॉर्म्स हीट ऑफ फॉर्मेशन, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन. टू इंपॉर्टेंट कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ लैटिस एनर्जी.
ग्रेटर द लैटिस एनर्जी मोर स्टेबल इज द आयनिक कंपाउंड. याद रखना है, क्योंकि ये जब प्रैक्टिकल आप करते हैं, अभी तो हो ही नहीं रहा है, तो उसमें आपको याद रखना होता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि इस लैटिस एनर्जी से कैसे आयनिक कंपाउंड की स्टेबिलिटी डिपेंड करती है. जितनी ज़्यादा लैटिस एनर्जी होगी उतना ही ज़्यादा स्टेबल आयनिक कंपाउंड होगा. नंबर टू कि ग्रेटर द लैटिस एनर्जी ऑफ आयनिक कंपाउंड लेस इज द सॉलिबिलिटी. वेरी इंपॉर्टेंट, ग्रेटर द लैटिस एनर्जी लेस इज इट्स सॉलिबिलिटी. नाउ नेक्स्ट इज हेसेस लॉ ऑफ कॉन्स्टेंट हीट समेशन. हिंदी में आपको शुद्ध भाषा में बताएं कि अगर कोई भी रिएक्शन एक स्टेप में हो रही है और जो हीट इवॉल्व हो रहा है वही रिएक्शन अगर डिफरेंट मल्टीपल स्टेप्स में हो रही है तो सारे स्टेप्स की एनर्जी को या एंथैल्पी को हम जोड़ देंगे, दैट विल बी इक्वल टू द रिएक्शन टेकिंग प्लेस इन वन स्टेप. कोई रिएक्शन एक स्टेप में भी हो जाती है, वही रिएक्शन हो सकता है मल्टीपल स्टेप में होगी, तो एनर्जी इन वन स्टेप विल बी इक्वल टू द सम ऑफ द एनर्जी टेकिंग प्लेस इन मल्टीपल स्टेप, इज कॉल्ड हेसेस लॉ ऑफ कॉन्स्टेंट हीट समेशन. तो आपका डेफिनेशन यही है कि द टोटल अमाउंट ऑफ हीट इवॉल्व्ड और एब्जॉर्ब इन अ रिएक्शन इज द सेम वेदर द रिएक्शन टेक्स प्लेस इन वन स्टेप और मल्टीपल स्टेप. तो थियोरिटिकल प्रूफ आपका हेसेस लॉ का है, दैट इज ए गिव्स यू डी. माय कर्सर, आई डोंट नो वेयर इट इज. तो ये आपकी वन स्टेप में है. सपोज डेल्टा एच इज इक्वल टू क्यू जूल्स, एक स्टेप में इतनी एंथैल्पी है, और यही रिएक्शन अगर मल्टीपल स्टेप में हो रही है, that is A gives you B, then B gives you C, then C gives you D. So the heat energy evolved Q1, Q2, Q3 respectively. So Q will be equal to Q1 plus Q2 plus Q3. Now application of Hess's law. नंबर वन, कैलकुलेशन ऑफ एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन. फॉर एग्जाम्पल सी प्लस ओ टू गिव्स यू सीओ टू, ये इक्वेशन फर्स्ट है, इसका एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन है -393.5 किलो जूल पर मोल. सेकेंड क्वेश्चन, ये सारे वैल्यूज आपको मिलेंगी, आपको कुछ याद नहीं करना है, लेकिन आपको सिर्फ याद रखना है कि डेल्टा एच इज इक्वल टू एच प्रोडक्ट माइनस एच रिएक्टेंट. मोस्ट ऑफ द न्यूमेरिकल्स आर बेस्ड ऑन दिस ओनली. और सेकेंड इक्वेशन है आपकी सीओ प्लस हाफ ओ टू गिव्स यू सीओ टू, और सारे के सारे फिजिकल स्टेट आप देखिए, दे आर इन गैशियस स्टेट, बिकॉज मॉलिक्यूल्स जब गैशियस स्टेट में आते हैं, एटम्स में चेंज होंगे तभी रिएक्शन होगी. सेकेंड के लिए आपका -283 किलो जूल पर मोल. तो अभी हमको बनाना क्या है, आपका कार्बन मोनोऑक्साइड है ये, तो C प्लस हाफ ओ टू गिव्स यू CO. इक्वेशन टू को हम वन से सब आपका सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो दैट इज C प्लस हाफ ओ टू गिव माइनस CO. C प्लस हाफ ओ टू, इसकी वैल्यू जो है आपकी ये है -393.5 किलो जूल जो है आपका CO का वैल्यू, सॉरी, और O2 का जीरो होगा तो कार्बन का ही फिर लिया जाएगा, तो वो फर्स्ट इक्वेशन से आपको मिलेगी -283, और सब्ट्रैक्ट करने से ये माइनस माइनस जो होता है प्लस हो जाता है, लेकिन फिर आगे माइनस है इसलिए माइनस हो गया. साइन का ध्यान रखना है, C प्लस हाफ O2 माइनस CO, तो CO की वैल्यू जो है आपकी -393.5. तो ये मिस्टेक है कुछ, देखो प्लीज इसको आप चेक करिए, यहाँ पे ये CO होना चाहिए, ठीक है, और ये CO2. तो यहाँ से CO की वैल्यू मिल गई, क्योंकि C जीरो है, O2 जीरो है. इसी तरह से सेकेंड जब आप निकालेंगे
तो आपका यहाँ पर ओ टू जीरो होगा, तो ये वैल्यू आपकी इस इक्वेशन की। तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन आपको कितने एटम्स कंबाइन करके बनाते हैं वो आपको निकालना पड़ता है। नाउ सेकेंड है बॉन्ड एनर्जी। बॉन्ड एनर्जी की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए कि इट इज द एनर्जी रिलीज व्हेन वन मोल ऑफ द बॉन्ड इज ब्रोकन और इट इज ब्रोकन टू फॉर्म एटम्स। अब इसमें ये देखिए डिफरेंस, अभी तक मैं आपको ये बोलती आ रही थी कि डेफिनेशन न्यूमेरिकल लगाने के लिए हमको एच प्रोडक्ट माइनस एच रिएक्टेंट करना पड़ता है, लेकिन बॉन्ड एनर्जी में उल्टा हो जाता है। याद रखना है, ये गलती मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स जो है करते हैं। बॉन्ड एनर्जी निकालना है तो डेल्टा एच इज इक्वल टू एच रिएक्टेंट माइनस एच प्रोडक्ट। बॉन्ड एनर्जी कैलकुलेशन डेल्टा एच इज इक्वल टू एच रिएक्टेंट माइनस एच प्रोडक्ट, वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ आई विल गिव यू एन एग्जाम्पल। सपोज दिस इज अ न्यूमेरिकल, एच टू प्लस सी एल टू गिव यू टू एच सी एल। तो एच टू के अंदर सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड होता है जो कि मैंने बना के दिखाया है, सी एल टू में भी सिंगल कोवेलेंट होगा और एच सी एल में भी सिंगल कोवेलेंट होगा। इन सब की वैल्यूज आपको दी हुई है। आपको एच टू की वैल्यू 430 दी हुई है, देखिए एंथैल्पी 430 दी है। सी एल टू की वैल्यू जो है 242 दी हुई है और एच सी एल की वैल्यू -91 दी। कहीं कहीं बुक में आपको दिया रहेगा कि उन्होंने क्या किया, इसको सिंगल ले लिया, मतलब हाफ एच टू प्लस हाफ सी एल टू गिव्स यू एच सी एल। तो इन माई ओपिनियन आप मल्टीप्लाई करिए, ज्यादा बेटर रहेगा आपको, क्योंकि फिर डेसिमल्स में वैल्यूज मिलनी शुरू हो जाती हैं। तो यहाँ पे आपका फॉर्मूला है एच रिएक्टेंट माइनस एच प्रोडक्ट। तो रिएक्टेंट आपका है एच टू, तो आपने यहाँ पर एच टू की वैल्यू लिखी 430, सी एल टू 242, माइनस 2HCl है तो 2 × −91। कैलकुलेट करने से हमको मिलता है 427 किलो जूल पर मोल। तो बॉन्ड एंथैल्पी निकालने के लिए एच प्रोडक्ट माइनस एच रिएक्टेंट करते हैं। बॉन्ड एनर्जी निकालने के लिए हमको एच रिएक्टेंट माइनस एच प्रोडक्ट करना पड़ता है। नाउ लिमिटेशंस ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। दिस लॉ डज नॉट टेल्स अबाउट द फिजिबिलिटी ऑफ द रिएक्शन। फिजिबिलिटी का मतलब है वो रिएक्शन हो रही है तो कैसी हो रही है और क्यों हो रही है, इसको वो बता नहीं पाए थे। तो उसके बाद से जो है सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स केम इनटू एग्जिस्टेंस। नाउ लास्ट टॉपिक फॉर टुडे, दैट इज स्पॉन्टेनियस एंड नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। नाउ स्पॉन्टेनियस एंड नॉन स्पॉन्टेनियस वर्ड इंग्लिश जो है वही बताता है कि जो आसानी से हो रहा है। तो स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस आर दोज रिएक्शंस विच टेक्स प्लेस बाय इटसेल्फ और बाय इनिशिएशन इंडिपेंडेंट ऑफ द रेट इज कॉल्ड स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। फॉर एग्जाम्पल डिसोल्यूशन ऑफ कॉमन सॉल्ट इन वाटर, मतलब आप कॉमन सॉल्ट या शुगर को पानी में डाल दीजिए और स्टर भी मत करिए। आफ्टर सम टाइम्स 1 or 2 hours यू विल सी दैट नो सॉल्ट इज सीन, नो शुगर इज सीन, मतलब कि अपने आप हो रहा है, उसके लिए हमें कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो दिस रिएक्शन इज कॉल्ड स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। एवोपोरेशन ऑफ वाटर इन ओपन वेसल, आप पानी को खुले में रख दीजिए, आप एक दिन बाद 2 दिन बाद देखेंगे पानी जो है कम हो गया है या खत्म हो गया है। थर्ड एग्जाम्पल है आपका दैट इज फ्लो ऑफ वाटर फ्रॉम हिल्स, ऊपर से नीचे आसानी से पानी आ जाता है, हमें कुछ जरूरत नहीं पड़ती है कि टुल्लू लगाए तो नीचे से ऊपर भेजे, उसके लिए हमको कोई दूसरी एजेंसी का इस्तेमाल करना पड़ता है, बट ऊपर से पानी नीचे आराम से आ जाता है। फोर्थ है आपका दैट इज कॉम्बिनेशन ऑफ नाइट्रिक ऑक्साइड एंड ऑक्सीजन टू फॉर्म नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। ये हमारे एटमॉस्फेयर में ही रिएक्शन अपने आप होती है,
हमें कुछ करना नहीं पड़ता है. सो दोज रिएक्शन विच टेक्स प्लेस बाय इटसेल्फ, दीज आर द एग्जाम्पल्स. नाउ देयर आर सम मोर एग्जाम्पल्स विच टेक्स प्लेस बाय इनिशिएशन, मतलब उसको थोड़ा सा हम हेल्प कर दें तो रिएक्शन होनी शुरू हो जाती है. जैसे कैंडल जला दीजिए आप, तो एक बार जलाया फिर वो लगातार जलती रहेगी जब तक कि वो बुझ ना जाए. तो यहाँ पर इनिशिएशन क्या है, हीट है. इसी तरह से अगर कैल्शियम कार्बोनेट को हम एक बार हीट कर दें तो इतनी ज्यादा उसी रिएक्शन से हीट रिलीज होती रहती है कि फर्दर जब तक कि पूरा का पूरा अमाउंट ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट डिकम्पोज ना हो जाए वो डिकम्पोज होता रहेगा. थर्ड है दैट इज फॉर्मेशन ऑफ वाटर फ्रॉम हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. तो उसके बीच में आपका जब इलेक्ट्रिक स्पार्क एक बार आप कर दीजिए, उसको दे दीजिए, इलेक्ट्रिसिटी पास करा दीजिए, तो वाटर लगातार बनता रहता है. And last topic, non-spontaneous process. So those processes which can neither take place by itself nor by initiation is called non-spontaneous process. For example, water down to up in a hill, flow of heat from cold body to cold body, hot body, diffusion of gas from low pressure to high pressure. These are non-spontaneous process. So for today, this is the end of the topic. So today we have studied Hess's law, enthalpy of formation, Born-Ebersole.